जरा सोचिए, कितनी मूवीज में हमने सुना है ना, स्पेसक्राफ्ट जब उड़ता है उस पे आवाज आती है। लेकिन भाइयों और बहनों, सच्चाई ये है, स्पेस में बिल्कुल आवाज नहीं होती, क्योंकि स्पेस में वैक्यूम है और वैक्यूम में साउंड वेव ट्रैवल नहीं कर सकते। ये स्पेस है जहाँ साउंड का कोई सीन नहीं है। ये शांति जिन्हें नहीं